अगर आप मेरी तरह सर्दी जुकाम से परेशान हैं, खांसी से परेशान हैं और शरीर में बहुत ही वीकनेस महसूस हो रही है तो ये वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। सर्दियों से बचने के लिए, सर्दी जुकाम से बचाएगी आपको, एनर्जी बूस्ट रेसिपी है और एक बार आप ज़रूर ट्राई करना। तो करना क्या, हमको आधा किलो अदरक ले लेनी है, छील लेनी है और छोटे छोटे पीस में कट करके मिक्सी में ग्राइंड कर लेना है। ग्राइंड करने के बाद फिर सारे ड्राई फ्रूट्स को घी में गोल्डन होने तक फ्राई कर लेना है। फिर 1 लीटर दूध लेना है और जो अदरक हमने पेस्ट तैयार किया था वो दूध में डालकर ही कम से कम आधे घंटे के लिए पकाना है। पकाने के बाद फिर हम जैसे जैसे वो आधा हो जाएगा तो हम उसको घी में भूंजेंगे और घी डालते जाएंगे बीच बीच में भूनने के लिए, जिससे हमारा अदरक लगेगा नहीं नीचे। और जैसे जैसे ये भूनता जाएगा वैसे वैसे ये घी छोड़ देगा। और देखिए कढ़ाई में घी छोड़ दिया है, यानी हमारा अदरक का पेस्ट पक चुका है और अदरक का पेस्ट गोल्डन हो जाना चाहिए। इससे जो है हमारी अदरक भून चुकी है। जब भून जाएगी तो 1 किलो खोवा और आधा किलो चीनी ली है। मीठा थोड़ा कम खाते हैं, इस वजह से हमने चीनी कम डाली है। सारे ड्राई फ्रूट्स को डालकर 10 से 15 मिनट के लिए पका लेंगे। फिर ऐसे जब ठंडा हो जाएगा तो लड्डू बांध लेंगे। अगर आपको वीडियो ये अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा और फॉलो करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।